नमस्कार दोस्तों, वीए ग्राफिक्स में आपका स्वागत है। आज हम कोरल ड्रॉ की मदद से एक स्केच से रंगीन ग्रेडियंट बर्ड लोगो बनाना सीखेंगे।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और ऐसी ही प्रोफेशनल कोरल ड्रॉ डिजाइन सीखने के लिए VA ग्राफिक्स चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।